हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो मतलब कुछ दिन हो गया है कि मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी, मतलब थोड़ा बिजी थी। तो आज से फिर आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करेंगे और कंटिन्यू करेंगे, ठीक है? तो चलिए, आज का छोटा सा वीडियो हम बनाएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, ठीक है? और हाँ, वीडियो किस टॉपिक के ऊपर है वो तो आप लोगों को थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा। तो चलिए, ये वीडियो भी आप लोग पसंद करते हो तो इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाएंगे हम। तो गाइज़, हमारा ये छोटू सा वीडियो हम ज़्यादा लॉन्ग नहीं करेंगे, क्योंकि काफ़ी दिनों के बाद हम बैक कर रहे हैं। तो थोड़ा सा मतलब कॉन्सेंट्रेट जिसको बोलते हैं ना, वो थोड़ा सा इधर उधर हो रहा है। तो हम फिर से आप लोगों के लिए नेक्स्ट चैलेंजिंग वीडियो लेके आएंगे। तो चलिए, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं कल कोई नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय गाइज़।